फ्रेंड्स एंड फैंस, कैसे हैं आप लोग। मेरा नाम है स्पार्क अली और आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है आप में से कुछ लोगों के लिए और कुछ लोगों के लिए मे भी ना हो। लेकिन जी, किसी को पसंद करना या ना पसंद करना ये आपकी इंडिविजुअल थिंकिंग है, ये आपका इंडिविजुअल डिसीजन है। क्या उस डिसीजन के अंदर आप इस हद तक जा सकते हैं कि सामने वाला बंदा ऑफेंड हो रहा हो या ना हो रहा हो, इस बात के ऊपर आपने कमेंट करना है, लाजमी बताना है हमें कि क्या ये ठीक है या नहीं है। इस सारी बात को एक साइड पे रखते हैं और बात करते हैं कि मैं ऐसी कौन सी वीडियोस के बारे में बात करने वाला हूँ, ऐसे कौन से वाक़यात के बारे में बात करने वाला हूँ। जी हाँ, ये वाक़यात हैं मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ से रिलेटेड। तो पहली वीडियो की जहाँ तक हम बात करते हैं उसके अंदर होता क्या है, एक जनाब साहब मियां मोहम्मद नवाज़ शरीफ पर जूता उठा कर फेंक देते हैं। पहले तो इस चीज़ के ऊपर अपलॉज के ये भी जूता खाने वाले सियासतदानों में शामिल हो चुके हैं। दूसरी वीडियो है ये, जिसके अंदर एक बहुत ही बड़ा फ़ैन आपके पास आके आपको हैंडशेक करने की कोशिश करता है और सडनली आपकी पूरी की पूरी सिक्योरिटी की फ़ौज उसके ऊपर हमला कर देती है और इस तरह मारती है उस बेचारे को कि शायद वो सदियों तक आपका नाम लेने से डरे। वहीं पे बाहर के मुल्क लंदन में जहाँ पे आपके फ्लैट हों, वहाँ पर आपके फ्लैट के बाहर आकर अगर कुछ लोग धरना दें या कोई बात करें या कोई अपनी पॉइंट ऑफ व्यू रखने की कोशिश करें तो आपके लोग उनको ऐसे धमकाते हैं। ये तरीक़ेकार, ये औकात रहती है आपकी अपने मुल्क से बाहर जहाँ पर आपने अपने घर बनाए हुए। तो खुदारा खौफ करें, अपने मुल्क को अपना समझें, इसको अपना घर समझें और यहाँ पर रहें। बाहर जाकर यहाँ का पैसा वहाँ ले जाना ये कोई बहुत बड़ी आपकी कामयाबी नहीं है। आपको चाहिए था कि अगर जो कुछ भी करते बाहर का पैसा यहाँ लाते, यहाँ पर इंडस्ट्री होती, यहाँ पे रोज़गार होता, यहाँ पे तरक्की मिलती लोगों को, तो वो ज़्यादा बेहतर होता। ओके, तो ये था मेरा पॉइंट ऑफ व्यू। अब मैं जानना चाहूँगा आप सबका पॉइंट ऑफ व्यू। अपना पॉइंट ऑफ व्यू मुझे नीचे बताइए कमेंट बॉक्स में। सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, वीडियो लाइक करें अगर आपको पसंद आई है तो। अगर नहीं पसंद आई सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट बॉक्स में मुझे इनबॉक्स करें या कमेंट बॉक्स में बताएं कि जी आपकी ये चीज़ हमें सही नहीं लगी। मैं उस चीज़ के ऊपर वर्कआउट करूँगा और नेक्स्ट टाइम आपके लिए लेकर आऊँगा ऐसी वीडियो जो आपके मुताबिक हो, जो आपको पसंद आए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। जितना सब्सक्राइब करेंगे इंकरेजमेंट होगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनेंगे। सो टिल देन स्टे ब्लेस्ड। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।